तो गाइस ये लड़का जा रहा होता है, 2000 का नोट नीचे फेंक देता है। तभी ये लड़की जाकर उस लड़के को बुलाती है और बोलती है तुम्हारा 2000 का नोट नीचे गिर गया था। उसी वक्त पीछे से एक लड़का आता है और उस लड़की के बोतल में जहर डाल देता है और ये लड़का इधर नाटक कर रहा होता है जब तक काम नहीं हो जाता। और फिर काम हो जाने के बाद ये लड़का इसको ओके बोलता है। तभी ये लड़की जाकर बैठ जाती है और फिर ये लड़की जहर वाला पानी पीने वाली होती है। तभी एक लड़का आके उसको रोक लेता है। उसके बाद ये लड़की बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाती है और फिर ये लड़का उस लड़की को बोलता है मैं पीछे से देख रहा था, ये लड़का आके तुम्हारे बोतल में जहर मिला देता है। ये सुनकर ये लड़की बहुत ज्यादा शॉक हो जाती है और ये लड़का पुलिस को फोन कर देता है और फिर ये लड़का भागने ही वाला होता है। तभी पुलिस आके उसको पकड़ के ले जाती है। और गाइस इस कहानी में से आपने क्या सीखा है वीडियो पर कमेंट में बताओ। और गाइस आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हो वीडियो पर कमेंट में बताओ।